ये देखिए हम लोग आए हैं बन की मिलिया की तरफ, मामा देखो यहाँ घूमने का प्लेस है, बहुत बढ़िया जगह है। काफ़ी मात्रा में लोग यहाँ है, बहुत सारा भीड़ है, देख सकते हैं आप। बहुत भीड़ है, बहुत भीड़ है। अनवर भाई हैं, धर्मेंद्र भाई हैं, हम हैं। कितना भीड़ है भैया, पूछो मत। हाउसफुल हाउसफुल हाउसफुल। चला बनाना ये नहाया जाए। अरे अब थोड़ा गाड़ी में होगा। काफ़ी तेज पानी यहाँ लहरा बह रहा है। असली ज़िंदगी का मज़ा यही है। बना के हमरे पे डाला है।